Hello friends, welcome you all to Rhythm and Mama. Phonic sound. साउंड ही डिसाइड करता है कि किसी एक वर्ड का प्रोनाउंसिएशन क्या होगा. लेटर जी के दो साउंड होते हैं. हार्ड साउंड ग, जो जनरली बच्चों को पढ़ाया जाता है, पर लेटर जी का एक सॉफ्ट साउंड है ज. जैसे हार्ड साउंड का एग्जांपल ग ग गोल्ड, ग ग ग्रास, ग ग गोट. Letter G followed by A, O, U will always give its hard sound. But letter G followed by I and E, the soft sound will come up. It's J, giraffe, germs, gem. Okay. एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं इंगेजमेंट. इंगेजमेंट में दो बार लेटर जी का यूज़ होता है. फर्स्ट जी के बाद ए है और सेकंड जी के बाद ई है. तो इस वर्ड में हमें क्लियरली पता चलता है कि लेटर जी फॉलोड बाय ए, वहाँ साउंड आएगा ग. इंगे नहीं बोलते, इंगेजमेंट. तो सेकंड जी का साउंड आ रहा है ज, इंगेजमेंट. और दूसरा बहुत अच्छा एग्जाम्पल है जिंजर. जिंजर में भी जी का यूज़ 2 टाइम्स हो रहा है, पर यहाँ बॉसी आर का भी यूज़ है, जो आपको आगे चल के मेरे वीडियो में, या फिर मैं लिंक आपको आई बटन पे ऊपर दे दूँगी, वहाँ क्लिक करने से मिल जाएगा. बॉसी आर के वजह से वॉवेल ई का साउंड चेंज होके अ हो जाता है. मोर डिटेल्स आप मेरे दूसरे वीडियो में देख सकते हैं. इन जिंजर बोथ द जी आर फॉलोड बाय आई एंड ई. दोनों ही जी के बाद या तो आई है या फिर ई है, तो दोनों जी का साउंड ज आ रहा है. ग का यूज़ ही नहीं है इसमें. जिन ज. दूसरा एग्जाम्पल है कंट्री जर्मनी, जो कि स्टार्ट होता है जी से, पर यहाँ पर हम गर्मनी नहीं बोलते, यहाँ पर हम बोलते हैं जर्मनी, क्योंकि जी इज फॉलोड बाय ई और इसमें बॉसी आर भी है, इसलिए अ साउंड है. वॉवेल ए के भी दो साउंड होते हैं, सॉफ्ट साउंड एंड हार्ड साउंड. हार्ड साउंड वॉवेल ए का होता है ए, एप्पल, एप्पल, एवोकाडो, एलिगेटर. सॉफ्ट साउंड होता है आ, फादर, FATHER, फादर. आ साउंड आ रहा है, फादर. फैदर नहीं बोलते, फेदर भी नहीं बोलते, फादर बोलते हैं. पार्ट, PART, पार्ट. PART नहीं बोलते, PART नहीं बोलते, पार्ट बोलते हैं. आर्ट. स्टार्ट, START, स्टार्ट. स्टैट नहीं बोलते, स्टेट भी नहीं बोलते. सो C, G और A के सॉफ्ट साउंड एंड हार्ड साउंड हमने देखा. अब आता है वॉवेल्स. वॉवेल ए का शॉर्ट वॉवेल साउंड एंड लॉन्ग वॉवेल साउंड. जब शॉर्ट वॉवेल साउंड होगा ए, फ्रेंड्स, लेट्स सी द लॉन्ग वॉवेल साउंड्स. लॉन्ग वॉवेल साउंड्स इज एग्जैक्टली सेम एज द नेम ऑफ द लेटर. मतलब ये कि अगर हम ए का साउंड लॉन्ग वॉवेल देखेंगे तो उसका साउंड ए ही होगा. एग्जाम्पल एप, APE, एप. वो बड़ा वाला मंकी जिसका टेल नहीं होता उसे बोलते हैं एप. तो यहाँ ए ही हम बोल रहे हैं और ए ही हम लिख भी रहे हैं. गेट, GATE, गेट, AGA, GATE, गेट. मेक, लेक, केक. कि ये सारे वर्ड्स जिसमें लॉन्ग वॉवेल साउंड यूज हुए हैं, वो सारे वर्ड्स में दो वॉवेल है. पहला वॉवेल जिसका कि लॉन्ग वॉवेल साउंड यूज हो रहा है, और दूसरा वॉवेल जिसका जो कि साइलेंट है. तो फ्रेंड्स, बेसिकली ग्रामर का रूल CVC+E हमें ये बताता है कि अगर कोई वर्ड है जिसमें कॉन्सोनेंट वॉवेल कॉन्सोनेंट का सीक्वेंस है और वो वर्ड लेटर ई से एंड हो रहा है, तो ई का कोई साउंड नहीं आएगा. एनी वर्ड एंडिंग विथ ई
विल नॉट हैव द साउंड ऑफ ई इन इट्स प्रोनाउंसिएशन। पर क्यों नहीं आएगा? क्योंकि ई अपना सारा का सारा पावर अपने पहले वाले वॉवेल को दे रहा है। तो फर्स्ट वॉवेल, जैसे कि एग्जाम्पल मेक में MAKE, ए फर्स्ट वॉवेल है और ई लास्ट वॉवेल है। यहाँ लेटर ए को ई का सारा पावर मिल गया और ए विल यूज इट्स लॉन्ग वॉवेल साउंड, जो कि ए इटसेल्फ है। ए का लॉन्ग वॉवेल साउंड ए ही है, तो MAK, मेक। तो मेक का करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है ए क, मेक। यहाँ ई का साउंड नहीं आ रहा है और ए का लॉन्ग वॉवेल साउंड आ रहा है, ए क, मेक। वैसे ही क ए क, केक। ग ए ट, गेट। फ्रेंड्स, आई होप आपको लेटर जी और ए का प्रोनाउंसिएशन कब, कहाँ और कैसे और क्यों करना है अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।